हेलो डियर स्टूडेंट, आई एम भरत सर फ्रॉम थामड़ा एजुकेशन इंस्टीट्यूट। इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू डिस्कस चैप्टर नंबर 8, फायर फ्रेंड एंड फो। ओके, फायर है फ्रेंड और फो मींस एनिमी। फायर फ्रेंड भी है और एनिमी भी है, डिपेंड्स ऑन सम इंसिडेंट। ओके, बिफोर यू रीड, फायर इज बोथ यूजफुल एंड डेंजरस। व्हाट इज फायर? How did we discover it? How do we control it? तो ये सारे क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं, उसके आंसर हमें ड्यूरिंग द टाइम ऑफ एक्सप्लेनेशन, ड्यूरिंग द टाइम ऑफ रीडिंग लेसन, वी विल गेट द आंसर। बिफोर वी मूव टू द चैप्टर, वी मस्ट नो सम डिफिकल्ट वर्ड्स, वी मस्ट डिस्कस सम डिफिकल्ट वर्ड्स सो यू हैव बेटर आइडिया टू अंडरस्टैंड द लेसन। रिमेनिंग वर्ड्स, डिफिकल्ट वर्ड्स वी आर discussing during the time of explanation, but most of the influences were which may be difficult for you that we are going to discuss. Let us see: foe, smothering, temperature, prevent, smothered, extinguish, blaze, equipment, worship, so and so are difficult words. Foe is an enemy, dushman. Foe, see the picture, foe, friend or foe. See, they are fighting, they are enemy, they are against each other because they are fighting with each other. So, maybe they are enemy, dushman. Next word is smoldering, to burn slowly without a flame. Smoldering means burning slowly without a flame. See the word, burn slowly with a smoke but not flame. Burn, blaze, smoke, etc. See the burning. Here you can find little fire that is burning slowly. See, in this picture also you can find. And next word is temperature. Temperature, a measure of the warmth or coldness or an object or substance with reference to some standard value. Temperatures need to measure whether it is a warm, whether it is a cold, or whether it is on a medium level. So we must require temperature machines for different purposes. Let us see some pictures so you have a better idea how to measure temperature and what is the value of measuring temperature. See, that kind of parameters has been developed. The parameters have been developed by many scientists and other engineers to measure temperatures, whether of sun, whether of heat, whether of fire, whether of cold. So like that, here you can find the temperature which measures the sunlight. So temperature, it is shows that it is a cold weather or hot weather or medium weather, as well as we can also measure the temperature of sun, temperature of fire, temperature of particular place. So temperature word itself in a huge value. Next word is prevent, to stop something happening or to stop something or somebody doing something. So stop something happening, okay, कुछ happening होने से रोकना, in short हम ले ले तो stop, prevent करना, रोकना. Let us see pictures. We should not shake hand, we prevent shaking, handing prevent हमें रोकना चाहिए. Why? Because of infections, the viral infections and the disease, the pandemic is going on, COVID-19. So हाथ लगाने से
कि हाथ मिलाने से वो फैल सकता है, तो हमें वो प्रिवेंट करना चाहिए. वी शुड वियर अ मास्क. हियर वी शुड प्रिवेंट टेररिज्म. हमें टेररिज्म को प्रिवेंट करना चाहिए, रोकना चाहिए. वी शुड प्रिवेंट एक्सीडेंट्स. हमें एक्सीडेंट्स को रोकना चाहिए, प्रिवेंट करना चाहिए. नेक्स्ट वर्ड इज स्मूदर्ड. स्मूदर इज रिलेटेड विद द सफोकेटेड एरिया फ्रॉम लेक ऑफ एयर. जहाँ पे एयर कम जाती है इट इज कॉल्ड स्मूदर. सपोज यू आर इन अ क्लासरूम एंड द विंडोज एंड डोर्स आर क्लोज्ड, तो व्हाट डू यू फील? यू फील सफोकेटेड बिकॉज देर इज अ नो एयर और देर इज अ नॉट मच क्वांटिटी व्हाट यू नीडेड फॉर एयर. जितनी क्वांटिटी आपको चाहिए एयर की वो नहीं है, तो आपके लिए वो वहाँ पे क्या होगा, सफोकेटेड फील करोगे. लाइक दैट यहाँ पे हमें एयर को सफोकेटेड कैसे करना है और कैसे प्रिवेंट करना है वो भी हमारे चैप्टर में दिखाया गया है. तो हमें एयर सफोकेटेड करने के लिए ना, फायर सफोकेटेड करने के लिए यहाँ पे टेक्निक्स भी बताई गई है पिक्चर में और हमारे लेसन में. लेट अस सी. स्मूदर, स्मूदर का पास्ट फॉर्म स्मूदर्ड एंड सी द हाउ पीपल स्मूदर्ड द फायर. फायर को कैसे स्मूदर कर देते, उसके ऊपर कवर कर देते हैं जिससे वहाँ पे एयर ना जा सके और उसका फैलाव ना हो. यहाँ पे समटाइम पीपल यूज फायर एंटी फायर थिंग्स दैट मेक फायर स्टॉप स्मूदरिंग. यू कैन फाइंड द स्मूदर. नेक्स्ट वर्ड इज एक्सटिंग्विश. पुट आउट टू कोज समथिंग टू स्टॉप बर्निंग. एक्सटिंग्विश में कुछ बर्न होने से प्रिवेंट करना, स्टॉप करना. ये पिक्चर देखी वहाँ पे भी एक्सटिंग्विश वर्ड लागू पड़ता है. यहाँ पे एक्सटिंग्विश फायर, फायर को एक्सटिंग्विश करना, रोकना. यू कैन फिट द फाइंड द थिंग्स दैट दे आर एक्सटिंग्विश द फायर. ब्लेस अ लार्ज एंड ऑफन डेंजरस फायर. यानी बड़ी बड़ी लपटे फायर की, डेंजरस फायर, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है फायर. सो इट बिकम अ ब्लेज एंड इट कैन बी हार्मफुल फॉर पीपल, एनिमल एंड द थिंग्स ऑल्सो. बट ब्लेज, यू कैन फाइंड द ब्लेजेज हियर. हियर बड़ी बड़ी लपटे यहाँ पे आग की उठ रही है और पूरे बिल्डिंग को क्या कर दिया इन्होंने, खाक कर दिया. पूरा बिल्डिंग बर्न हो रहा है. सी The building is burning. The way many people were killed because of this blazes. So blaze related with the out of control fire. Next word is equipment. The things that are needed to do a particular activity, things or tool we can say. विच आर नीडेड फॉर पर्टिकुलर एक्टिविटी. सपोज हमें पढ़ाना है तो हमें चौक चाहिए. अगर हमें कुछ कार की टायर ओपन करना है तो उसके लिए भी क्या चाहिए, टूल चाहिए. तो ऐसे अलग अलग काम के लिए अलग अलग इक्विपमेंट चाहिए. इक्विपमेंट मस्ट ऑफ इक्विपमेंट केम इन द बॉक्स. हियर यू कैन फाइंड द इक्विपमेंट. हाउस होल्ड टूल्स, सॉ है, हैंड सॉ है, देन द हैमर एंड ऑल दिस थिंग्स आर हियर. नेक्स्ट एंड लास्ट वर्ड इज वर्शिप. टू प्रे टू एंड सो रिस्पेक्ट फॉर गॉड और अ गॉडेसेस. तो प्रे करना एंड रिस्पेक्ट दिखाना गॉड एंड गॉडेसेस के टूवर्ड. स्टूडेंट वर्शिप इज अ पायस वे टू रीच अ गॉड. सी द चिल्ड्रन इज प्लेइंग टू द गॉड, प्रेइंग टू द गॉड एंड द man is praying to the god. What is different? Worshipping, what is different? What is different? Different is that the way they are worshipping, but the purpose of worshipping is the same, remain same, for the betterment of oneself. So worship word is related with the pious thing. The pavitra word mana jata hai aur usko hum puja bhi bolte, worshipping the way.
So, dear student, we understood the difficult words, and now we will move to the chapter fire, friend and foe. Whether fire is friend, whether fire is foe, both depend on a time or a situations where fire may be useful for us, or sometime fire is not useful for us but become a curse for us when it become a blaze, become a out of control. At the time, fire is our foe, our enemy. And if we have control over the fire, if we use in a gentle way, it become our friend. Let us read and understand the lesson. Early man did not know what fire was, but he must have seen the damage it could cause. So early man थे, आदि मानव थे, वो नहीं जानते थे आग क्या होती है, पर उसने यह अवश्य देखा होगा कि इससे क्या नुकसान हो सकता है, इससे क्या डैमेज हो सकता है. और उन्होंने देखा होगा, बिकॉज दैट टाइम द फायर कुड नॉट कंट्रोल बाय एनीवन, बिकॉज दैट टाइम दे हैवंट इक्विपमेंट एज वी हैव. सो उन्होंने डैमेज देखा होगा कि फायर क्या क्या डैमेज कर सकती है, क्या क्या नुकसान पहुंचा सकती है. ही मस्ट हैव वॉच्ड लाइटनिंग एंड वॉल्केनोज लॉन्ग बिफोर ही बिगन टू यूज फायर हिमसेल्फ. आग का उपयोग करने से पहले उन्होंने क्या देखा होगा, मेघ से, बारिश से जो लाइटनिंग होती है, बिजली होती है, और ज्वालामुखी को उसने अवश्य देखा होगा. एट द टाइम ज्वालामुखी इज अ फॉर्म ऑफ फायर. नाउ यू कैन सी द फायर अमंग द वोल्केनोस एंड इट इज़ वेरी पावरफुल, इट कैन बर्न यू, है ना, इट कैन किल यू. सो उन्होंने देखा होगा फायर का यूज़ करने से पहले कि वो इन अ फॉर्म ऑफ लाइटनिंग है, इन अ फॉर्म ऑफ वोल्केनो है, एंड समटाइम इट फॉर्म ऑफ अ ब्लेज व्हेन इट बिकम अ आउट ऑफ कंट्रोल एंड बर्न अ जंगल्स. फायर वॉज पावरफुल एंड डेंजरस एंड ही वॉज फ्राइटन. आग शक्तिशाली और खतरनाक होती है और वह भयभीत था, यानी वो डर रहे थे. बाय सी द पावर ऑफ फायर, फायर का जो पावर होता है, द वे इट बिकम आउट ऑफ कंट्रोल. सो द आदि मानव, है ना, अवर एंसेस्टर बिकम फ्राइटन, डर जाते थे. फायर मे हैव पजल्ड अर्ली मैन बट वी नाउ नो दैट फायर इज द रिजल्ट ऑफ अ केमिकल रिएक्शन. आग ने आदि मानव को भयभीत किया था, है ना, उनको पजल्ड किया था, उलझन में डाला हुआ था, बट हम जानते हैं कि आग एक रासायनिक प्रतिक्रिया है. आग क्या है, एक रासायनिक प्रतिक्रिया है, एक प्रक्रिया है रासायनिक, है ना, इट इज़ अ काइंड ऑफ केमिकल रिएक्शन, इंटरजेक्शन ऑफ टू और मोर केमिकल टू प्रोड्यूस अ न्यू सब्सटेंस, है ना, केमिकल रिएक्शन बोलते हैं. वन और मोर जो केमिकल होते हैं वो मिक्सअप होते हैं और उनमें से न्यू सब्सटेंस प्रोड्यूस होता है. व्हेन द ऑक्सीजन इन द एयर कंबाइंस विथ कार्बन एंड हाइड्रोजन इन अ फ्यूल अ केमिकल रिएक्शन टेक प्लेस. जब वायु में उपस्थित ऑक्सीजन किसी ईंधन में मौजूद कार्बन और डाइऑक्साइड से जुड़ जाती है तो एक रासायनिक प्रक्रिया शुरू हो जाती है. यानी क्या होती है, ऑलरेडी ऑक्सीजन कहाँ पे होता है, एयर में होता है ना, हवा में ऑक्सीजन होता है, और वो या तो फिर कोई ईंधन है ना, कोई ईंधन
कोई ऑयल है सपोज, उसमें कार्बन और हाइड्रोजन दोनों मिक्सअप होता है ना, दोनों होते हैं और उससे वो जुड़ जाती है, यानी ये तीनों मिक्स होते हैं ऑक्सीजन कार्बन एंड हाइड्रोजन। सो उनके रिएक्शन से क्या होती है, फायर होती है। एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट एंड लाइट इज रिलीज्ड इन दिस प्रोसेस, दिस इज व्हाट वी कॉल फायर। और ये प्रोसेस होता है ऑक्सीजन का कंबाइन होने में कार्बन और हाइड्रोजन में जो फ्यूल होते हैं उससे। तो उसके दौरान क्या होता है, लाइट रिलीज होती है, है ना, जो जिसमें से आग निकलती है और इसी चीज़ को हम आग कहते हैं। बट हमको जानने को मिला कि जो आग है वो फायर है, इट इज़ अ काइंड ऑफ केमिकल रिएक्शन। वो हमारे पूर्वज आदि मानव को नहीं पता था, बट धीरे धीरे क्या हुई, टेक्नोलॉजी डेवलप्ड हुई और वी केम टू नो दैट फायर इज जस्ट अ केमिकल रिएक्शन। विच आर थ्री थिंग्स नीडेड, दैट ऑक्सीजन कंबाइंस विद कार्बन एंड हाइड्रोजन एट द टाइम इट बिकम अ कॉज टू मेक फायर। थ्री थिंग्स आर नीडेड टू मेक फायर, तीन चीज़ें चाहिए फायर बनाने के लिए, क्या क्या, फ्यूल ऑक्सीजन एंड हीट, है ना, फ्यूल चाहिए, उसके बाद ऑक्सीजन चाहिए, उसके बाद क्या चाहिए, हीट चाहिए। वुड, कोल, कुकिंग गैस एंड पेट्रोल आर सम एग्जांपल ऑफ फ्यूल। तो हमारे पास फ्यूल के एग्जांपल भी है, देखो भाई वुड है, देन द कोल है, कुकिंग गैस है एंड पेट्रोल है, दिस आर द एग्जांपल ऑफ फ्यूल। ऑक्सीजन कम्स फ्रॉम द एयर, ऑक्सीजन कहाँ से आता है, हवा में से आता है, ऑक्सीजन वायु में से मिलती है। दैट इज वाई व्हेन यू ब्लो ऑन स्मोदरिंग पेपर इट ऑफन ब्रस्ट इनटू फ्लेम। तो इसी कारण जब आप जलते कागज पर फूंक मारते हैं तो उससे लपटे उठने लगती है, यानी आप फूंक मारते हो किसको, आग को, बट वो उसको क्या मिलता है, ज़्यादा ऑक्सीजन मिलता है, इसलिए उसमें से लपटे निकलती है। तो ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है, ऑलरेडी इन द एयर है ना, तो हवा में से मिलता है। द थर्ड थिंग नीडेड टू मेक फायर इज हीट, और तीसरी चीज चाहिए हीट, क्या चाहिए, हीट, यानी तीन चीज़ें हो गई, एक तो फ्यूल चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए और हीट चाहिए ना, ताप जो हम बोलते हैं। फ्यूल एंड ऑक्सीजन डू नॉट मेक फायर बाय देमसेल्फ, तो भाई जो फ्यूल होता है, ईंधन होता है, और ऑक्सीजन खुद आग का स्वरूप नहीं ले सकते हैं। और एल्स अ न्यूज़पेपर और अ स्टिक लाइंग इन द ओपन फूल कैच फायर ऑन इट्स, तो अन्यथा समाचार पत्र या फिर सूखी लकड़ी की जो खुले में पड़ी रहती है वो अपने आप क्या हो जाती, जल जाती है ना, क्योंकि वो ऑलरेडी वुड का फॉर्म है, पेपर भी काइंड ऑफ फ्यूल है ना जो जलता है, सूखी लकड़ी है वो भी फ्यूल है तो वो भी जलता है, तो ऐसा होता है तो भाई अपने आप सब जलने लगता है ना, हमें कुछ जलाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो क्या है कि तीन चीज़ें चाहिए, फ्यूल, ऑक्सीजन एंड हीट, ताप भी चाहिए, ये तीनों कंबाइन हो गए तो ही क्या होगा, आग उत्पन्न होगी। टू बर्न अ पीस ऑफ पेपर और अ वुड, पीस ऑफ पेपर और वुड को जलाने के लिए वी हीट इट बिफोर इट कैचेस फायर, तो वो भाई कैच करते हैं फायर, उससे पहले हमें उसको हीट देनी पड़ती है, उसको जलाना पड़ता है। वी जनरली डू इट विथ अ लाइटेड मैच, है ना, और हमें किससे करते हैं, हम माचिस की तीली को जलाकर ताप पैदा करते हैं, है ना, क्या करते हैं, अगर हमें फ्यूल लगाना है, हमें
चूल्हा जलाना है सपोज़, तो हम क्या करेंगे उसमें फ्यूल के फॉर्म में वुड डालेंगे और फिर उसको कागज़ या फिर किसी क्या मैं माचिस से जलाएगी, जिससे वो क्या होगा फायर कैच करेगा। एवरी फ्यूल हैज़ अ पर्टिकुलर टेम्परेचर एट विच इट बिगन टू बर्न। तो दरेक फ्यूल, लकड़ी का अलग टेम्परेचर होता है, पेट्रोल का अलग होता है, केरोसिन का अलग होता है ना, तो दरेक फ्यूल का क्या होता है अलग अलग टेम्परेचर होता है। ज़रूरी नहीं कि जब पेट्रोल एकदम से जल जाता है तो लकड़ी भी एकदम से जले, लकड़ी धीरे से जलती है क्योंकि उसका टेम्परेचर जलने का अलग होता है। सो द टेम्परेचर ऑफ एवरी फ्यूल इज़ डिफरेंट, क्या है फ्यूल का टेम्परेचर होता है वो अलग अलग होता है। दिस टेम्परेचर इज कॉल्ड द फ्लैश पॉइंट और किंडलिंग टेम्परेचर ऑफ द फ्यूल। तो ये जो बर्निंग होता है एट द सडन पॉइंट, कुछ पॉइंट पे आने के बाद जब बर्निंग होती है फायर, तो उसको फ्लैश पॉइंट बोलते हैं या फिर किंडलिंग पॉइंट बोलते हैं, और वो टेम्परेचर कैंडलिंग पॉइंट या फिर फ्लैश पॉइंट बोलते हैं। सो डियर स्टूडेंट, वी कंक्लूड आर वीडियो हियर, रिमेनिंग पार्ट वी विल सी एंड डिस्कस इन अ नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।